हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आपके अपने चैनल नूब रोस्टर पे स्वागत है आपका। अभी मैं आया हूँ बटुकनाथ भैरव मंदिर पे। रात में 9 बज रहे हैं दर्शन करने। हम हैं, हमारे गुरुजी हैं और पवन भैया हैं, रिचांस भी आए हैं, 2 भैया लोग और हैं। साथ में ही चलेंगे, देखेंगे बाकी चीज़ें और देखते हैं। जैसे देख सकते हैं गुरुजी हमारे चल रहे हैं, रिचांस भी आए, पवन भैया, साथ में 2 और भैया, ये भैया हैं बुलेट पे। और आगे अभी हम लोग जा रहे हैं बटुकनाथ भैरव जी का दर्शन करें, गुरु जी के साथ साथ हैं बाबा की नगरी वाराणसी। जैसा कि आप लोगों को पिछली वीडियो में मैंने बताया भी था कि लखनऊ से बनारस का सफ़र, बनारस में तो वही है, 3 दिन हो गए बनारस में आए, और आज मिला मौका, सौभाग्य बाबा का दर्शन करने का। हर हर महादेव। जैसा कि देख सकते हैं हम लोग मंदिर पे पहुंच गए हैं। ये मंदिर का एंट्री गेट है, यहाँ से अंदर घुस के मंदिर प्रांगण है। ऊपर का सिला लाइन देख सकते हैं, लाइन लगी पड़ी है। महाराज यहाँ का है, बाकी लोग हमारे लाइन में लगे हुए हैं, रिचांस भैया, पवन भैया, बाकी जो 2 भैया हैं। ये बटुकनाथ भैरव जी का मंदिर है। लाइट चली गई भाई, आ गई लाइट आ गई, तुरंत चेंजर चालू हो गया। देख सकते हैं उधर भी लाइन लगी पड़ी है दर्शन करने के लिए। बहुत ही सिद्ध मंदिर है। बनारस में आइए तो बटुकनाथ मंदिर ज़रूर आइएगा, क्योंकि भैरव बाबा के दर्शन ना हो तो फिर यहाँ भी है। जय हर हर महादेव। देख लीजिए गुरुजी हमारे खड़े हैं, गोल्डन भैया हमारे खड़े हैं, और लाइन में लोग लगे पड़े हैं दर्शन करने के लिए। हम भी अभी लाइन में लगेंगे, तो उससे पहले थोड़ा मंदिर के प्रांगण का वीडियो निकाल लिया जाए। मंदिर बहुत ही अद्भुत है, यहाँ का बहुत ही महिमा है बटुकनाथ जी का। जय हो बटुक भैरव जी का। बटुक भैरव जी का बहुत ही यहाँ मान्यता है। वार्षिक श्रृंगार सांस्कृतिक कार्यक्रम भी यहाँ पे होता है। मेरी आवाज़ शायद आप लोग को कम सुनाई दे, क्योंकि यहाँ पे जयकारे लग रहे हैं, तो जयकारों की आवाज़ आपको ज़्यादा सुनाई देगी। जैसे कि हम लोग लाइन में लग के आगे तक आ चुके हैं, अंदर तक जाना है, लाइन खड़ी है। हर हर महादेव। सभी लोग आगे, हम 3-4 लोग के पीछे हैं। लेट हो गया मुझे, पता नहीं अंदर मंदिर में मोबाइल चलाना अलाउ नहीं है, अंदर नहीं। फिलहाल में यहाँ तक का वीडियो आपको मिलेगा। अगर अंदर का संभव हुआ लेना तो फिर लिया जाएगा, नहीं तो नहीं होगा। 2 मिनट बैठे रह जाए, 2 मिनट खड़े रहेंगे। चलिए चलते रहिए बाबा, जोड़ना मत चलने के आप लोग भक्तों के सहयोग से होता है। बटुक भैरव जी का दर्शन कर लेंगे तो अंदर आएंगे तो खड़ेश्वर महादेव दिखेंगे, आपको मिलेंगे सिद्धेश्वर पंचमुखी हनुमान जी महाराज, और उनके बाद फिर जस्ट इसी गली के अंदर यहाँ बाबा महादेव देख सकते हैं, बाबा हमारे हैं। जय हो बाबा की। आपको बाहर निकलना है, यहाँ का ऐसे दर्शन करते हुए फिर से जिस गली से आपको आए हैं उसी गली से आपको बाहर निकलते हुए मंदिर प्रांगण आपको दिखेगा। हमारे लोग फिर से लाइट चली गई, फ़ोन कर रहे हैं, पूछ रहे हैं कहाँ हैं, तो हम भी बोले बस निकल के आ रहे हैं, बाहर चलते हैं, बाहर चल के बाकी बातें करते हैं। तो फाइनली अभी दर्शन हो चुके हैं। दर्शन के बाद मैं बाहर आ चुका हूँ, बाकी लोग पहले ही निकल चुके थे। मैं थोड़ा सा शूट करने के चक्कर में थोड़ा सा लेट हो गया, तो सभी लोग निकल गए हैं। मैं भी थोड़ा सा आगे चलता हूँ। यहाँ से बटुक भैरव जी का दर्शन कर लिए। दर्शन करने के बाद अभी और आगे चलना है, देखते हैं अभी कहाँ कहाँ जाते हैं, दर्शन करते हैं। सब बाबा की महिमा है। हर हर महादेव। तो अब हम लोग निकल रहे हैं, रास्ते में ही देख रहे हैं दर्शन वहाँ से करके आपको बताया कि अब आगे देखो कहाँ तक जाते हैं। हाथ से पकड़ के शूट करना है, गाड़ी भी चलाना है भाई, थोड़ा सा
इधर उधर हो जा रहा है, क्या करें। आगे गुरु जी चल रहे हैं हमारे, उसके आगे भैया हैं और भैया हैं वो पीछे हम लोग के गोल्डन भैया है, पवन भी हमारे साथ बैठे हुए हैं और अभी हम लोग चल रहे हैं। तो देखो भाई अभी हम लोग कहाँ पहुँच रहे हैं भैया? काल भैरव से काल भैरव के रास्ते गुदौलिया से हम लोग काल भैरव मंदिर की तरफ पहुँच रहे हैं। काल भैरव मंदिर अभी जाके वहाँ भी दर्शन करना है। और जाम भीड़ का ये हाल है कि हमारे बड़े भैया पुलिस से भीड़ गए गाड़ी, और जाम का तो कहिए पूछना। मैं चलाऊँ क्या? अरे नहीं, मतलब हमारे राइडर होने का फायदा ना ना राइडर ना बने ना भैया। अरे अभी बटुक भैरव जी से निकल के रास्ते में चल के हम लोग आगे पहुंच गए काल भैरव मंदिर। और आगे वहाँ आगे गुरु जी जा रहे हैं, इनके पीछे पवन भैया है, गोल्डन भैया है, आगे रिचांस भी अभी चल रहे हैं, बाकी और 2 लोग भैया हैं और पीछे पीछे हम भी चल रहे हैं। थोड़ा सा अपना शूट भी हो जा रहा है। और अंदर का तो पता नहीं मोबाइल का क्या होगा क्या नहीं होगा। देखिए चल रहे हैं दर्शन करने। पानी पे गोल्डन भैया पानी दिए, पानी पिया जाएगा। हर हर महादेव। डीजे लगा दीजिए। अरे दीजिए हम लगा देंगे आप, चलिए। काल भैरव मंदिर पे भैया दौड़ के जा रहे हैं। और भैया देखिए ये भैया हैं हम लोग के साथ। काफ़ी गर्मी हो रही है, लाइन उधर लंबी लगी है। हम लोग दूसरे साइड से जा रहे हैं। गुरु जी हैं साथ में तो क्या दिक्कत है। हर हर महादेव। हो पवन भैया, अभी पवन भैया से भी बात करके कुछ जानकारियाँ दी ही जाएंगी टाइम मिला तो। भैरव मंदिर देख सकते हैं अंदर से काफ़ी भव्य और दिव्य है। पंडाल लोग बैठे, आगे गुरु जी जा रहे हैं, पीछे से हम लोग की है। अंदर पूरा व्यवस्था है। मंदिर यहाँ पे मेन मंदिर ये है काल भैरव जी का। और बाकी लोग लाइन पे अभी लगेंगे, सब लोग यहाँ पे खड़े हैं। बाबा काल भैरव, हर हर महादेव। जय हो काल भैरव बाबा की। बाबा विश्वनाथ मंदिर से आगे काल भैरव मंदिर। बहुत मुश्किल से वीडियो मिल रहा है, वीडियो फोटो मना है। हर हर महादेव। मंदिर के अंदर के प्रांगण का सारा वीडियो। यहाँ से दर्शन करके हम लोग आए हैं। भक्तों की भीड़ इधर से मेन गेट ये है जहाँ से सभी लोग बाहर से आ रहे हैं। हर हर महादेव भैया है। अभी हम लोग निकलेंगे। देखिए किधर से निकलना होता है, जिधर से आए उधर ही से निकलना है। परिक्रमा लग जाएगी ऊपर की देख लीजिए, भीड़ देख रहे हैं। काल भैरव जी के मंदिर के अंदर का जय हो। मंदिर के पीछे का देख सकते हैं, यहाँ पे चारों तरफ बाबा काल भैरव की प्रतिमा हुई है। इधर से यहाँ देवी प्रभु विराजमान है। जय हो हमारी साथ वर्धनी, जय हो। यह है बाबा काल भैरव का मेन जो सामने से गेट का देख सकते हैं। लाइन कितनी लंबी लगी हुई पड़ी है। यहाँ से एंट्री करनी है आपको। बाकी ये पूरा मार्केट है ही है। श्री काल भैरव भोग भंडार। हम लोग दर्शन कर लिए हैं तो बाहर निकल रहे हैं यहाँ से। बाबा काल भैरव के दर्शन हो गए। पहली बार हमने दर्शन किया भैरव बाबा के। वैसे बनारस बहुत बार आया हूँ, विश्वनाथ जी के भी दर्शन किए हैं, पर मैं कभी यहाँ नहीं आया, तो मुझे पता भी नहीं था और कोई बताया नहीं था, ना कोई लेके आया। साथ में भी जो लोग आए लेके गए वो भी नहीं कुछ कभी बताया, नहीं कहा कुछ। तो जानकारी न होने के कारण नहीं आ पाया। जानकारी होता तो ज़रूर आती। अब यहाँ से आगे निकल के देखिए कहाँ जाते हैं, कहाँ का जाना है, नहीं जाना है कि जाना है। बाकी चीज़ें तो गुरु जी ही बताएंगे। चलिए
चलते हैं। कोई वीआईपी है जो जा रहे हैं, सभी लोग लगे पड़े हैं इनको निकालने में। हर हर महादेव, जय हो काल भैरव बाबा की। काल भैरव से चल के हम पहुंच गए हैं मंदिर, महामृत्युंजय मंदिर पे। एंट्री द्वार है। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। महामृत्युंजय मंदिर अंदर सफाई हो रही पूजा के लिए। अंदर का ये अंदर नहीं जा सकते, भी टाइम नहीं है। पूरा बाहर ही बाहर आपको दिखा पा रहे हैं। जय हो प्रभु जी। बाबा विश्वनाथ जी का मंदिर किधर है? अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे तब देखने को मिलेगा। हमारे पवन भैया गाड़ी चला रहे हैं, साथ में बैठ के हम लोग आनंद ले रहे हैं। सारी जान दिया। हाँ, अब हम लोग अपने रूम पे जा रहे हैं ना। हाँ, विश्वनाथ बाबा के रास्ते। हाँ, बाबा विश्वनाथ मंदिर आगे ही है और उसी के रास्ते पे हम लोग चल रहे हैं। इसके बाद सीधे अपना डेस्टिनेशन है। अरे भैया आराम से, आश्रम जाना है सीधे। हम लोग सीधे आश्रम पे ही रुकेंगे। ये बाबा विश्वनाथ जी के रास्ता आ गई है विश्वनाथ जी के मंदिर आ गई है। ठीक है, सामने ही देखा मंदिर बा। पहुँच गए नहीं जा, दर्शन आज ना हो पाई। हाँ, सामने पूरा गेट लौकत है ना, देख ला। ये है पर आज दर्शन ना कर जाई, टाइम ना है अभी। आज टाइम हाँ, बाबा के पास टाइम ना, अपने पास टाइम है, बाबा के पास टाइम ना। तो फिर कहियो आवाली दर्शन करे। बाकी योगी बाबा तो कुल तोड़ के बनवाते हम देखा, उस हमने टूटल कुल लौकत हुई। आ गई अपने गांव घर के भाषा में। मेन गेट बाबा के बंद बा। यही में जाए जरा दर्शन कर। लाइन बड़ा लंबा लागी, सावन के महीना में यही जैसे जाए के हुई। लाइन लगा के यही महीनावे के बाद देखा, यही जैसे जितना किनारे किनारे रिक्शा लौकता ना, ये सब गिरा जाई। लाइन लगी पूरा 5 घंटा 10 घंटा यही लाइन में रह के सब दर्शन हुई या जल चढ़ी बाबा के सावन में। भैया गोदौलिया चौक पर पहुँच गए यार। ठीक है, ये हर जीवा तक घाट आई। श्री राम लक्ष्मी नारायण महा एक नंबर के चौक लौकता। हम उतर जाता नहीं, बढ़िया से मुड़ा ले। मैं नहीं है जा, देखो रुका भैया, हम बैठा लो।